भेज रहे हो? इतना लंबा हमारा रिश्ता तो मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो ऐसे। तूने मुझसे कहा था ना शादी करेगी। शादी करी किससे? कबीर से। अभी तो सोच, तेरी कपड़े के साथ फोटो भेजी है। अगर बिना कपड़े के मैंने फोटो भेज दी तब तेरा पति वो साथ देगा? खुश रहोगे तुम दोनों? देखो प्लीज ऐसा कुछ मत करो। मेरा ना मूड बन गया, तो मेरे साथ होटल चल। होटल लेके जाएगा? तुम्हें पता है तुम जैसे लड़कों की प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है तुम जैसे लड़कों से लड़कियां प्यार कर लेती हैं और तुम उस लायक तो होते नहीं हो। अब तो खुद बता, ये तेरे साथ रिलेशनशिप में आई, इसने एक बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करा होगा और तूने भी इसके साथ टाइम स्पेंड करा होगा, पर इसकी गलती हो गई कि तुम जैसे घटिया लोगों के साथ